अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं स्टफ्ड पोटैटोज़। बहुत ही यम्मी बनते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल लाइफ विद शमाइला को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही जल्दी तैयार हो जाते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं, बच्चों को भी बड़े मज़े के लगते हैं। ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। अच्छा, मैंने सबसे पहले 5 से 6 थिन इसके फ्लेज लिए हैं, पतला पतला इसको मैंने काट लिया है। अब इसमें मैंने तकरीबन 1/4 टीस्पून नमक शामिल किया है और 1/4 टीस्पून इसमें मैंने काली मिर्च शामिल किया है। 1 टेबलस्पून इसमें सिरका शामिल करें और 1 टेबलस्पून इसमें सोया सॉस शामिल करें। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि तमाम ये सिजलिंग जो सी है और सॉसेस जो हैं वो चिकन पे अच्छी तरह से कोट हो जाएं, इसके अंदर तक चले जाएं इसका फ्लेवर। दोनों साइड से अच्छी तरह से इसको लगा लें। अब इसमें कांटे की मदद से इसमें कट्स भी लगाने हैं ताकि तमाम मसाला इसके अंदर अच्छी तरह से चला जाए, और इसको आधे घंटे के लिए रख देना है ताकि इसकी मैरिनेशन अच्छे तरीके से हो जाए और ये सॉफ्ट और टेंडर हो जाएंगे। इस तरह सिरके से ये जल्दी गल भी जाएंगे। अब आधे घंटे के लिए इसको रख दें। अब मैंने 6 आलू लिए हैं, उनके बीच में मैंने ना होल करना है। छुरी की मदद से पहले इसका लीड उतार दें और उसके बाद थोड़ा सा होल्ड करें और उसके बाद किसी चम्मच की बैग से बीच में से भी इसको खाली कर दें। थोड़ा थोड़ा करके इसको निकालते जाएं, ये अंदर से सारा खाली हो जाएगा, एक बड़ा सारा होल बन जाएगा। साइडों पे आलू रहेगा और इसका होल बन जाएगा। बहुत आराम से ये हो जाएगा। इजी रेसिपी है, मुश्किल कोई नहीं है। बहुत ही डिफरेंट लगता है। आराम आराम से करते जाएं ताकि साइडों पे कट ना लगे, ताकि इसकी साइड जो सी है वो बिल्कुल सही रहे। अब ये देखिए आइस करके ये देखिए ना होल हो गया इसमें। इसी तरह करते हुए आप सब कर लें। अब जो चिकन लिया था जिसमें सारी सिजलिंग की थी वो मैरिनेट हो गया हुआ है, उसमें चेडर चीज़ लें, चेडर ले लें या मोज़रेला ले लें, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। उसका स्लाइस लें और वो चिकन के बीच में रख कर और चिकन को रोल कर लें। अब वही चिकन जो है वो आलू के अंदर स्टफ़ कर दें। आराम आराम से कर दें, आराम से हो जाएगा। मुश्किल नहीं होती, आराम से आहिस्ता आहिस्ता करके अंदर डालते जाएं तो अंदर सारा चिकन अंदर चला जाता है। उसके बाद उसके ऊपर आलू की जो लीड उतारी थी वो लगा दें और टूथपिक की मदद से इसको आपस में ज्वाइंट कर दें ताकि इसके साथ लग जाए। इसी तरह करके सब आलू जो से हैं वो तैयार कर लें। उनमें चिकन और चीज़ की फिलिंग डाल दें। ये देखिए इसमें ये इसका होल भरा हुआ है, ये फटाफट हो जाएगा। ऊपर लीड लगा दें और टूथपिक की मदद से इसको बंद कर दें। इस तरह सब आलू को बंद कर दें फिलिंग डाल के बीच में। अब एक बाउल लें, उसमें अंडा बीट कर लें और अच्छी तरह से इसको रोल कर दें बीच में आलू के विथ स्टफिंग। आलू के ऊपर लगा दें। अब इसको ब्रेड क्रम में रोल करें, सारा अच्छी तरह से कोट कर दें ब्रेड क्रम का। पैन लें और उसमें इसको डीप फ्राई कर दें।
इसी तरह तमाम आलू पकड़ें, उसको पहले अंडे की कोटिंग करें, फिर उसके बाद उसको ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग करें और इसको डीप फ्राई कर लें। ऑयल पहले गर्म करना है ज़्यादा, और जब आपने आलू डाल देने हैं तो इसको मीडियम कर देना है, यानी कि इसका फ्लेम मीडियम हो जाए, मीडियम टू लो हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आलू कच्चा है और आहिस्ता आहिस्ता ये पकेगा, वरना क्या होगा बाहर से तो पक जाएगा और कलर आ जाएगा और अंदर से ये कच्चा ही रहेगा। इसको कवर कर दें ताकि अंदर से भी ये अच्छी तरह से पक जाए। अभी देखें बड़ा प्यारा सा इस पर गोल्डन कलर आ गया है। इसको डिश आउट कर लें। बहुत ही ये यम्मी है, बहुत ही मज़े के बनते हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। अच्छा, इन सबको निकाल लें। अब इनकी जो टूथपिक्स हैं इसमें से रिमूव कर दें और इस तरह प्लेट में डाल के इसको सर्व करें। और मैं अब आपको कट करके दिखाती हूँ कि इसके अंदर से किस तरह कि चिकन गला है कि नहीं, ताकि आपको पता चले बिल्कुल अंदर से चिकन कुक हो चुका है। ये देखिए बहुत आराम से ये कट हो गया है। ये देखें चिकन भी अंदर से बिल्कुल कुक हो गया हुआ है और चीज़ भी मेल्ट हो गई है। थैंक यू।